जब माँ का घर भाभीियों का घर बन जाता है तो हम बेटियां मायके में सिर्फ ससुराल को दिखाने के लिए आती हैं। माँ का घर अब वो नहीं रहा जहाँ हंसी गूंजती थी, अब वहाँ अजनबियत बसी है। मायके की दहलीज अब माँ की नहीं भाभीियों के असूलों की कैद में है। भाभीियां आती हैं तो घर आबाद होता है, मगर बेटियों के दिल वीरान हो जाते हैं। कभी माँ के आंगन में बेफिक्री से हंसती थी, अब हर कदम सोच कर रखती हूँ कहीं किसी को बुरा न लग जाए। जब माँ का घर भाभीियों का हो जाए तो बेटी की हंसी में भी तन्हाई बोलती है। जब माँ के बाद भाभीियां आती हैं तो बेटियां आहिस्ता आहिस्ता मायके में पराई हो जाती हैं। मायके की दीवारें तो वहीं रहती हैं, बस दिल बदल जाते हैं और बेटियां खामोश हो जाती हैं। माँ के बाद बेटी का मायका सिर्फ एक यादगार बन जाता है, जहाँ वो हर चीज में अपना माजी तलाश करती है। कभी माँ के गले लगकर सुकून मिलता था, अब मायके जाकर आंसू छुपाने पड़ते हैं। जब माँ का घर भाभीियों का घर बन जाता है तो हम बेटियां मायके में सिर्फ ससुराल को दिखाने के लिए आती हैं। माँ का घर अब वो नहीं रहा जहाँ हंसी गूंजती थी, अब वहाँ अजनबियत बसी है। मायके की दहलीज अब माँ की नहीं भाभीियों के असूलों की कैद में है। भाभीियां आती हैं तो घर आबाद होता है, मगर बेटियों के दिल वीरान हो जाते हैं। कभी माँ के आंगन में बेफिक्री से हंसती थी, अब हर कदम सोच कर रखती हूँ कहीं किसी को बुरा न लग जाए। जब माँ का घर भाभीियों का हो जाए तो बेटी की हंसी में भी तन्हाई बोलती है। जब माँ के बाद भाभीियां आती हैं तो बेटियां आहिस्ता आहिस्ता मायके में पराई हो जाती हैं। मायके की दीवारें तो वहीं रहती हैं, बस दिल बदल जाते हैं और बेटियां खामोश हो जाती हैं। माँ के बाद बेटी का मायका सिर्फ एक यादगार बन जाता है, जहाँ वो हर चीज में अपना माजी तलाश करती है। कभी माँ के गले लगकर सुकून मिलता था, अब मायके जाकर आंसू छुपाने पड़ते हैं।